फाउंटेन हो गया रेडी। अभी इंशाल्लाह इसमें मछलियाँ डालेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं यार आप सब? ठीक है। तो फाउंटेन का काम जो है बिल्कुल खत्म हो गया, पलिस्टर सारा सब कुछ हो गया आज, और इंशाल्लाह इसमें अभी मछली भी डालेंगे। अहमद काफ़ी ज़्यादा खुश था, कह रहे थे कि कल इंशाल्लाह इसमें ज़रूर मछलियाँ डालेंगे। सबको जो है फीड शीट रख दी और सबको जो है बंद करवा दिए थे। शाम का टाइम होने वाला था तो सबको बंद कर दिया था। और जो है रेबिट को भी घास रख दिया था। रेबिट को सुबह घास डाला भी था, मगर फिर भी इस टाइम शाम को फिर भी घास डालते हैं और सब लग गए घास पे। ये सारे भी लगे हुए थे फीड पे। तो कबूतर मिस्री भाई के साथ पूरा दिन लगे हुए थे, काफ़ी ज़्यादा थक गए थे। अल्लाह हाफिज़।